जैसे ही ये जहाज इस किनाल में तिरछा हुआ तो पूरी दुनिया ही हिल गई, क्योंकि ये है एवरग्रीन, जो 2021 में सुएज किनाल में तेज तूफान के चलते अटक जाता है और इसके अटकते ही पूरी किनाल में ट्रैफिक जैम हो गया। जहाज़ों की लाइन लग गई, ग्लोबल मार्केट तक गिर गया, लेकिन ये अपनी जगह से नहीं हिला, क्योंकि इसकी लंबाई थी 400 मीटर और केनाल की चौड़ाई सिर्फ 300 मीटर थी। इसलिए इसने 6 दिनों के अंदर 50,000 करोड़ का मार्केट लॉस करवा दिया। फिर 6 दिनों के बाद जब इसे हटाया गया, फिर लोगों को पता चला दुनिया हिलाने के लिए सिर्फ एक जहाज ही काफ़ी है।